गाइस हम ऊपर से नीचे आए तब ये देखो बोर आ रहे हैं। ये देखो बचपन की यादें ताज़ा हो गई। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। गाइस आज मैं पातला महादेव जा रहा हूँ और आपको भी वहाँ उस मंदिर के बारे में बताऊंगा। वो जगह कहाँ पे है, भीलवाड़ा से कितना दूर है, वो सब आपको आज बताऊंगा मैं। गाइस तो बने रहिए मेरे साथ, चलते हैं। गाइस पहुंचने में हम और ये आ ही गया सामने, आपको भी दिखाते गाइस। तो ये रास्ता आप देखोगे तो आप भी आओगे, तो इसीलिए। फाइनली गाइस हम यहाँ पातला महादेव आ गए। मेरे साथ आज की राहुल ही है। क्या राहुल के साथ व्लॉग बनाने में मजा आता है क्योंकि ये थोड़ा फनी टाइप का बंदा है ना, इसीलिए। तो गाइस भोलेनाथ के दर्शन कर लिए मैंने। सामने तालाब है तो तालाब की आपको जगह दिखाते हैं हम। ये वैसे ये मंदिर भीलवाड़ा से 15 किलोमीटर अंदर है, मतलब कि आगे पुर साइड है। आप भी आओ कभी तो पुर में आके फिर आपको इधर आना पड़ेगा अंदर की साइड। काफ़ी अच्छी जगह है, मंदिर भी काफ़ी पुराना है। तो वैसे पर्यटक काफ़ी आते हैं यहाँ पे। पिकनिक स्पॉट भी यही है। संडे को तो काफ़ी पब्लिक होती है यहाँ पे। चारों तरफ इसके पहाड़ है। ये देखो मेरे पीछे भी दिख रहा होगा आपको। गाइस ये जो सामने आपको पहाड़ी दिख रही है ना, उस पहाड़ी के ऊपर भी एक छोटा सा मंदिर बना हुआ है। तो अभी आपको उस जगह पे भी लेके जाता हूँ मैं। यहाँ से दर्शन करके अब हम सामने जो तालाब है वहाँ पे जा रहे हैं। तालाब भी दिखाते हैं आपको। जब पूरा तालाब भरा हुआ होता है ना तो काफ़ी अच्छा व्यू आता है। गाइस ये बरगद का पेड़ काफी पुराना है। मेरा भी जन्म नहीं हुआ था उससे पहले का बरगद का पेड़ है ये देखो, ये राहुल तोड़ते हुए जा रहा है। यहाँ पे झूले खाते थे हम पहले बचपन में। पहले तो हमारे यहाँ पे पार्टियां भी होती रहती थी खाने वाने की, पिकनिक मनाने यहीं भी आते थे हम सभी। तो गाइस एक बार आप भी आके देखना, यहाँ पे बहुत जोरदार जगह है। ये देखिए गाइस मंदिर ये बना हुआ है। तो गाइस हम चढ़ के फाइनली यहाँ ऊपर आ चुके हैं। हमारे विलेज का पूरा नज़ारा मैं यहाँ से दिखाता हूँ आपको गाइस। तो गाइस मैं वहाँ से आपको बता रहा था ये ऊपर का नज़ारा, और अब ऊपर से मैं आपको नीचे का नज़ारा दिखा रहा हूँ गाइस। तो गाइस वापस हम नीचे जा रहे हैं। सावधानी पूर्वक हमें उतरना पड़ेगा क्योंकि खंडर टाइप बना हुआ है ना, और रिस्क भी है यहाँ पे। गाइस हम ऊपर से नीचे आए तब ये देखो बोर आ रहे थे देखो खाने के। ये बचपन की यादें ताजा हो गई। तो गाइस बोर किस किस ने खाए प्लीज कमेंट करके बताना, बचपन में जिसने भी बोर खाए हो। तो गाइस वापस हम नीचे उतर गए और मंदिर के दर्शन भी कर लिए, तालाब भी दिखा दिया आपको, और जो ऊपर का खंडर था और वो मंदिर था वो सब दिखा दिया आपको गाइस। तो गाइस आपको ये सब कैसा लगा, मंदिर कैसा लगा और ये सारा व्यू कैसा लगा, आप प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना। और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को शेयर जरूर कर देना गाइस, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।